हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं डेयरी फॉलिन इंजेक्शन तथा वेट्रिनसोल इंजेक्शन के यूज़, उपयोग तथा साल्ट और किस किस में उपयोग किया जाता है। देखिए, आपको हम डेयरी फॉलिन का इंजेक्शन के बारे में बता रहे हैं। देखिए, ये डेयरी फॉलिन इंजेक्शन है। डेयरी फॉलिन इंजेक्शन का यूज हम खांसी, उठना या सांस फूलने के लिए करते हैं और उसकी जो साल्ट होती हैं वो इथोफ्लाइन तथा और थेरोफाइलिन साल्ट होती हैं। इसका उपयोग हम आईएम तथा आईवी में भी कर सकते हैं और इसके हम 2 ml और ये 2 ml का इंजेक्शन होता है। और इसकी आज को आपको हम प्राइस बताते हैं। इसकी प्राइस होती है 8 रुपये 19 पैसे होती है, लेकिन ये हमारे प्रत्येक मेडिकल अवेलेबल मिल सकता है। और आपको हम डेयरी फॉलिन के बाद अब हम आपको बीटा केयर या वेट्रिनसोल के बारे में बताएंगे। ये हमारा रहा वेट्रिनसोल या वीटा केयर। इसमें साल्ट होती है वीटा मेथासोन तो सोडियम फास्फेट इंजेक्शन होते हैं। और इसकी प्राइस भी बता दें आपको, 4 रुपये 14 पैसे होती है। लेकिन ये दोनों को मिक्स करके लगाया जाए तो खांसी, उठना या सांस फूलना इसके इंजेक्शन से काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट होते हैं। लेकिन कोई भी दवा लेने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे कि आपको नई वीडियो आपके फ़ोन तक पहुंच सकें।